जम्मू काश्मीरमधील पहलगाममध्ये झालेल्या अतिरेकी हल्ल्यातून बचावलेल्या पर्यटकांना आता महाराष्ट्रामध्ये आणलं जात आहे घटनास्थळावरील भयावह दृश्य आणि थरारक प्रसंग सांगताना परतलेल्या लोकांच्या डोळ्यातून अश्रू थांबत नाहीये असाच काहीसा प्रसंग नागपुरातून एका दाम्पत्यासोबत घडलाय अतिरेक्यांनी के गोळीबार केल्यानंतर प्रसंगावधान राखल्याने तिघांचाही जीव वाचला आहे काश्मीर सोडून नागपूरच्या घरी आल्यानंतर त्यांनी सुटकेचा निश्वास सोडला तिलक रूपचंदानी हे पत्नी आणि मुलासोबत काश्मीरमध्ये फिरायला गेले होते पहलगाम मध्य अचानक गोलीबारा आवाज आला घाबरले रूपचंदानी कुटुंबा ने टेकड़ी वरुण खाली उड़ाया टाकल होता हे सग रूपचंदानी कुटुंबिया ने संगित है हम वो दरवाजे पे ही खड़े थे पीछे से फायरिंग हुई और पब्लिक पूरी वो गैलरी के अंदर में घुसी और पब्लिक जब गैलरी में घुसी पंद्रह बाय साठ सत्तर सा फीट का जो रास्ता था तो सब ऐसे घुसी कि अगर मैं पीछे देखा पब्लिक आ रही है उसके पीछे फायरिंग हो रही थी वो नहीं दिखी लेकिन वो पब्लिक ऐसे घुसी तो हमारे को लगा कि हम रुकेंगे तो कुचल दिए जाएंगे तो मैंने इनको गेट के पीछे दलदल थी घुटनों तक के इनको दलदल दल में कूदाया फिर जस्ट पब्लिक जब तक आ गई तो मेरे बेटे ने भी पीछे फंसा और मेरा बेटा खुद ही निकला फिर इन दलदल दल में ये इनको उठाए हमने इनके जूते वूते वहीं पे गिर गए फिर हम इनको जंगल के रास्ते पीछे क्योंकि फायरिंग फुल हो रही थी और अनुभव आ गया कि फायरिंग हो रही है लोग मर रहे हैं क्योंकि वो ज़्यादा नहीं थे हमारे से सत्तर अस्सी फिट ही दूर थे साठ सत्तर फिट सत्तर अस्सी फिट दूर होंगे गैलरी के उस तरफ वो थे और गैलरी में पब्लिक थी और गैलरी जो रास्ता है रास्ते के इधर हम थे दलदल की तरफ तो हम पीछे मुड़ के अभी देखने की हिम्मत नहीं हो रही थी मैंने इनको उठाया और मेरे बेटे ने भी उठाया और इन्होंने भी उस समय जंगल के और पहाड़ियों के रास्ते से हम सात से आठ किलोमीटर नीचे आए और इनका पैर एक्चुअल में मुड़ा हुआ था पूरा कितनी इंजुरी आई है और क्या हालात थे उस समय वहाँ सिचुएशन कैसी थी और अभी इनकी तबीयत कैसी इनको एक्चुअल में वहाँ पे अनंतनाग में हॉस्पिटल में बोले कि इनको दो फ्रैक्चर है मेरा ट्रीटमेंट तो मैं नागपुर जाके के लूँगा अपनी सिटी में मैं इनको डिस्चार्ज करवा के ला लिया हूँ सिचुएशन यानी सोचने के बाहर की थी लोक चिल्ला रहे थे चित्कार करते गोलियाँ चल रही थी और गोलियाँ काफी चली वहाँ पे। और हमारे पीछे थी लेकिन हमारी हिम्मत नहीं रही थी कि हम पीछे पलट के देखें हमारे को लग रहा था सिर्फ आगे देखो और जंगल की तरफ भाग हो नीचे की जहाँ अगर वो पीछे देखेंगे तो हो सकता है हमारे पीछे भी आवे हम नीचे भाग रहे थे पीछे पलट के देखा ही नहीं हमने जिथे गोळीबार झाला तिथून धावताना तिलक यांच्या पत्नीचा पाय फ्रॅक्चर झालेला होता दलदलीच्या वाटेतून चालता येत नसतानाही त्यांनी आठ किलोमीटरचं अंतर पायी कापत रुग्णालय गाठलं तिलक यांच्या पत्नी सिमरन यांना आता तो क्षण आठवला की डोळ्यातून अश्रू येतात गोळीबाराच्या घटनेनंतर त्या इतक्या हादरला की त्यावर बोलताना त्यांना शब्दही फुटत नाहीये